हाय गाइस, अब हम पहुंचने वाले हैं पचमढ़ी के मोस्ट फेमस बी फॉल पर और बिलीव मी मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ इस जगह को देखने के लिए। बी फॉल तक पहुंचने का रास्ता भी काफी एडवेंचरस। हमारे गाइड ने बताया इसका नाम बी फॉल क्यों पड़ा, क्योंकि जब पानी गिरता है इट क्रिएट अ साउंड जस्ट लाइक थाउजेंड ऑफ बजिंग बीज। क्रेजी राइट? ये वाटरफॉल सिर्फ ब्यूटीफुल ही नहीं, पचमढ़ी टाउन को पीने का पानी भी यही से मिलता है। सो इट्स नॉट जस्ट सीनिक, इट्स सुपर इम्पोर्टेंट। थोड़ा ट्रिकी, थोड़ा एडवेंचर, बट जैसे ही यहाँ व्यू मिला दिल खुश हो गया। क्रेजी वाइब्स और पानी की वो ठंडक थकान जैसे दूर हो गई। जब भी आप ट्रैकिंग पर जाए तो हमेशा स्पोर्ट्स शूज वेयर करें। अगर आप भी नेचर के करीब आना चाहते हो, बी फॉल इज अ मस्ट विजिट। लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि ये तो सिर्फ ट्रेलर था, पिक्चर तो अभी बाकी है मेरे दोस्तों।